रोहित भाई के बुलडोजर ट्रैक्टर को तो आप लोग जानते ही होंगे, जो 6x6 है। उसमें पीछे वाले मोस्टर टायर लगे हुए हैं 710 नंबर। और अब रोहित भाई ने उनमें पानी भर दिया और आगे 3 कुंटल वेट लगा दिया। अब रोहित भाई का बुलडोजर टोचन के लिए फुल रेडी हो चुका है। और बुलडोजर एक बार में कितने ट्रैक्टर खींच सकता है रोहित भाई ने वो भी बता दिया। कहाँ ट्रैक्टर खींच सकता है नहीं हो। हाँ फिलहाल ये मतलब इसमें 12 के 13 के 14 के होंगे, 16 के भी होंगे, 26 के भी, मतलब कहाँ ट्रैक्टर खींच सकता है। बीच में का मिक्स 3 बड़े खींचता आराम होता है, 2 छोटे देता है, फिर 4 खींचता।